देखिए दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है कि आपके फ़ोन में आवाज़ ना के बराबर आता है। तो प्रॉब्लम कहाँ से आपको आता है कि आपके फ़ोन में जो नया में फ़ोन लिए होते हैं बहुत आवाज़ आता है। लिसके उसके बाद आपको कॉल या कहीं गाना-वाना या कुछ भी बजाते हैं तो आवाज़ कम आता है। इस किस कारण से आता है, इसकी वीडियो में आपको हम बताएँगे। सबसे पहले आपको सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको सेटिंग में जाना है। साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। साउंड एंड आपको यहाँ पर देखेंगे कि आपका साउंड कम तो नहीं, इसको पूरा ऑन बढ़ा देंगे, उसको पूरा फुल कर देंगे। उसके बाद आपका देखेंगे उस इससे आपका प्रॉब्लम दूर हो जाएगा। नहीं तो कभी-कभी क्या होता है कि आपका कॉल भी आता है तो नहीं बजता है और गाना भी बजाते हैं तो नहीं बजता है। तो ये किस कारण से होता है आपको इस वीडियो में हम बताएँगे। ये कारण कहाँ से आपको देखने को मिलता है। तो सेटिंग में सबसे पहले आपको सेटिंग में चले जाना है। यहाँ पर आपको डू नॉट डिस्टर्ब सर्च करना है। किसी-किसी फ़ोन में स्क्रीन पर सेटिंग में आ जाता है, ऐसे नहीं तो नहीं आता है तो यहाँ पर सर्च बार में आपको सर्च कर लेना है। उसके बाद ये देखेंगे ऑन तो नहीं है, किसी-किसी फ़ोन में ऑन हो जाता है जिस कारण से आपका होता है कि गाना या कुछ भी आपको आप बजाते हैं या फ़ोन आता है तो आपको रिंगटोन नहीं बजता है, डू नॉट डिस्टर्ब होता है, ये ऑन हो जाता है। जिस कारण से आपको ये चाँद की तरफ ऊपर देखने को मिलता है। जब भी आपको ऐसे देखने को मिले तो आपको पता चल जाना चाहिए कि आपका डू नॉट डिस्टर्ब ऑन हो गया है। इसको ऑफ कर देंगे। ऑफ करने से आपको ये फ़ायदा होगा कि आपका आवाज़ जो होगा आने लगेगा आपके फ़ोन में। फ़ोन भी आएगा तो आवाज़ आएगा और गाना फिर कुछ भी करेंगे तो आवाज़ आएगा। इसी प्रॉब्लम के कारण आपका आवाज़ नहीं आता है। डू नॉट डिस्टर्ब हो जाता वो होता है वो ऑन हो जाता है, जिस कारण से आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आता है। ये सेटिंग कर लेने से आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इसी तरह के वीडियो मेरे चैनल पे आते रहते हैं, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें।